आज मैं दिखाता हूँ आपको सैमसंग की तरफ से कर्ड मास्टर रेफ्रिजरेटर। अब इसके अंदर रेफ्रिजरेटर में कर्ड कैसे जमा सकते हो, ये इसका डिजिटल डिस्प्ले है। यहाँ पर ये कर्ड का ऑप्शन मिलेगा। तो कर्ड के लिए प्रोसेस क्या रहेगा, दूध उबालिए, ठंडा कीजिए, ठंडा करने के बाद खट्टा लगाने के बाद आप इस 1 लीटर का जो बॉक्स दिया हुआ है ये इसके अंदर आप लगा के इसको इस तरह से प्रॉपर बंद कर दीजिए। यहाँ से कर्ड सेलेक्ट करनी है आपने कि कर्ड सॉफ्ट या थिक। सॉफ्ट जमेगी 6.5 घंटे में, थिक जमेगी 7.5 घंटे में। जैसे ही दही जम जाएगी ऑटो मोड पे ठंडा करना स्टार्ट कर देगी। तो फ्रेंड, और ज़्यादा अधिक जानकारी के लिए मेरे यूट्यूब चैनल जो कि है बेस्ट फ्यूचर बाय हरविंदर के नाम से देखते रहिए।